फ़ोन है Realme 2। इस मॉडल में टच का प्रॉब्लम आता है। इसके अंदर A3 वगैरह भी आता है जो कि सेम फॉल्ट आता है टच में, टच नहीं काम करता है। और इसमें भी वही प्रॉब्लम है, अभी फ़िलहाल टच नहीं काम कर रहा है। ठीक है, तो इसकी जो कनेक्टर होती है, कनेक्टर की जो 10 नंबर की पिन होती है, उस पर एक लाइन आती है CPU से TP-INT-IN, जो कि कनेक्टर के 10 नंबर की पिन आती है, वो CPU से डायरेक्ट ब्रेक हो जाती है, तो हमारा टच काम करना बंद हो जाता है। तो इस केस में क्या होता है, CPU को रिवॉल्व करना पड़ता है, उसके बाद ही जाके हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है। तो CPU निकालने और लगाने के जो प्रोसेसर है, उसके अंदर बहुत सारे लोग जब CPU निकालते हैं तो फ़ोन उनका डेड भी हो जाता है और बहुत सारे लोग का ओके भी हो जाता है। लेकिन इसके अंदर जो प्रॉब्लम मैं आपको बताऊंगा वो बगैर CPU निकाले आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, वो भी बगैर कोई रिस्क के। तो प्रॉब्लम जो इसकी है, देखते हैं कहाँ से और बगैर CPU निकाले कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो चलते हैं, फिर इसको बनाते हैं। सबसे पहले हम इसका ग्राउंड रजिस्टर लेंगे। कौन सी पिन हमारी जो INT वाली है वो हमारी 10 नंबर की है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। तो यहाँ पे जो हमारी 10 नंबर वाली पिन है, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे OL आ रहा है, यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं आ रही। ये हमारी टच की लाइन है जो CPU से हमारी आती है। ठीक है, ये 11 नंबर पे जो 10 के बाद 11 नंबर है वो भी टच की लाइन है, लेकिन वो परफेक्ट है, ये भी परफेक्ट है। ये हमारी जो 10 नंबर की लाइन है उस पर OL आ रहा है, ये हमारी डायरेक्ट CPU से आती है। ठीक है, तो CPU से ये ब्रेक होने की वजह से हमारा यहाँ पे टच काम नहीं कर रहा है। अब इसको हम जो है बनाएंगे विदाउट CPU रिमूव, ड्रिल करके बनाएंगे। ऑलरेडी मैंने थोड़ा सा ड्रिल किया हुआ है CPU को, लेकिन अभी पूरे तरीके से ड्रिल नहीं किया हूँ। ये SDM 450 है, SDM 450, और इस CPU को मैं यहाँ से ड्रिल कर रहा हूँ। अभी ये देख सकते हैं आप, ये मैंने स्क्रैच कर दिया। ठीक है, अब इसमें हम इस्तेमाल करेंगे UV मास्क का, ताकि जम्पर लगाने में हमें आसानी हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने UV मास्क का इस्तेमाल किया है। बहुत सारे ऐसे फॉल्ट होते हैं जिनके लिए CPU निकालने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती है। अभी हम करेंगे
और वो सारे फॉल्ट मैं वीडियो में डालूँगा आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग को बनाने में आसानी हो। ये है हमारा लाइट। अभी हमने यूवी लाइट से इसको फिक्स किया है। सीपीयू से वो अभी यहाँ पे वैल्यू क्रिएट हुआ कि नहीं हुआ। उसके बाद इसको हम फोल्डर में लगा के चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा वैल्यू जो कि अभी हमने चेक किया था नहीं आ रही थी, अभी हमारी यहाँ पे वैल्यू परफेक्ट वैल्यू जो होती है वो हमारी यहाँ पे शो कर रही है। तो अभी हम इसको लगा के चेक करते हैं और देखते हैं कि जो हमने यहाँ पे जम्फर लगाया है सीपीयू के अंदर, क्या वो ही टीपी वाली लाइन है या कोई अदर टीपी की लाइन है। तो अब इसको हम चेक करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। हमारा टच काम किया कि नहीं, ये देखिए हमारा टच काम परफेक्ट टच काम करने लगा। ये परफेक्ट टच हमारा काम जो है करने लगा। इसके अंदर हमने सीपीयू नहीं निकाला है और इसको बगैर निकाले हमने इसको टच को ड्रिल करके फिक्स किया है। ये आपका ये कोई भी मॉडल हो, अगर SDM 450 सीपीयू लगा हुआ है तो आप ये टच आप फिक्स कर सकते हो बगैर